अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल चाल है आप सबका? उम्मीद है कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे और खैरियत से होंगे। तो जनाब बारिशें आजकल खूब हो रही हैं हर जगह पे और हमारी साइड पे तो वैसे इतनी तेज़ बारिश होती है ना, बारिश क्या तूफ़ान आते हैं यहाँ पे। और हमारी जो नेबर स्टेट है टेक्सास वहाँ पे तो इतनी फ्लडिंग हुई है ना कि 100 से ज़्यादा लोग डेड हो गए हैं और 200 तकरीबन जो है ना वो मिसिंग है अभी भी। एक्चुअली वहाँ पे भी पहले रेन हुई थी काफ़ी ज़्यादा और फिर जो रिवर का पानी आया ना वो तकरीबन 26 फीट था। और उसकी वजह से फिर जो है ना जो भी बच्चे बाहर खेल रहे थे वो उसमें बह गए और इवन के घर यहाँ पे जो है ना वो बहते हुए हमने देखे हैं। क्योंकि यहाँ पे मोबाइल होम होते हैं ना वो नीचे ज़मीन के साथ जुड़े नहीं होते, वो रखे होते हैं ज़मीन के ऊपर। तो इस तरह के मौक़ों पे फिर वो बह जाते हैं। बस अल्लाह ताला हम सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन। और यहाँ पे मैं बैकयार्ड में गई थी टेंट को देखने के लिए स्पेशली कि कहीं वो ना उड़ गया हो, लेकिन शुक्र है कि अपनी जगह पे ही था। तो बस टाइम अभी हो रहा था तकरीबन 12 के अराउंड और इस टाइम मैं अपनी मॉर्निंग ड्रिंक ले लेती हूँ क्योंकि मैं इंटरमिटेंट फास्टिंग करती हूँ, मैंने बताया था आपको। तो रात 10 बजे से लेके सुबह 12 बजे तक मैं कुछ नहीं खाती और मॉर्निंग ड्रिंक मैं डिफरेंट डिफरेंट लेती हूँ। आजकल ये मोरिंगा पाउडर पानी में डाल के मैं ले रही हूँ। तो एक दिन मैं ये लेती हूँ और एक दिन मैं लेती हूँ चिया सीड्स। फ़ायदे तो बहुत सारे हैं मोरिंगा पाउडर के, लेकिन इसको पीना बहुत मुश्किल होता है, लेकिन जैसे भी करके ना मैं पी लेती हूँ। और उसके कोई 15-20 मिनट के बाद फिर मैं नाश्ता करती हूँ जिसमें एग्स मैं लाज़मी लेती हूँ। अच्छा, ये जो एग्स आप देख रहे हैं ना ये घर की देसी मुर्गियों के हैं। यहाँ पे ना किसी फैमिली ने घर में ही मुर्गियाँ रखी हैं तो वो फिर सेल करते हैं इस तरह से ना। तो बस नाश्ता करने के बाद 1-2 काम थे वो किए मैंने और यहाँ पे अब हम लोग बैठ गए थे ड्रामा देखने के लिए। ये बस हमारा फैमिली टाइम होता है तो मिल के हम लोग जो है ना ड्रामा वगैरह देख लेते हैं और अम्मी भी हमारे साथ होती हैं। अच्छा, आप लोग बताना आज कमेंट सेक्शन में कि आप कौन-कौन से ड्रामे देख रहे हैं और कौन-सा आपका फ़ेवरेट है। मेरा जो फ़ेवरेट ड्रामा है ना वो परवरिश है क्योंकि उसमें काफ़ी ज़्यादा मैसेजेस हैं स्पेशली पेरेंट्स के लिए। आजकल वैसे इतने कोई ख़ास ड्रामे आ तो नहीं रहे, लेकिन ये है कि चलो एक साथ बैठ के अच्छा टाइम गुज़र जाता है इस तरह से। तो बस ड्रामे देख लेते हैं कभी दिन में, कभी शाम में और इतना कोई ख़ास रूटीन नहीं है क्योंकि बच्चों की छुट्टियाँ हैं ना आजकल, तो बस ऐसे ही गो विद द फ्लो वाला सीन है आजकल। तो इसके बाद मैं लंच रेडी कर रही थी यहाँ पे। आज मैंने आलू चिकन बनाया था काफ़ी टाइम के बाद, तो सबने शौक से खाया था। और लंच के बाद बस बर्तन वगैरह समेटे और फिर मैंने ग्रॉसरी करने के लिए जाना था। इस टाइम ना मैं थोड़ी लेज़ी हो जाती हूँ, तो कभी तो मैं सो जाती हूँ और कभी कहीं बाहर जाना हो तो फिर मैं सही एक्टिव रहती हूँ। तो बस घर के पास ही जो स्टोर है ना आलडी, वहाँ पे मैं आ गई थी ग्रॉसरी करने के लिए क्योंकि आजकल ना मैं कोशिश करती हूँ कि ज़्यादा दिनों के लिए चीज़ों को स्टोर ना करूँ फ्रिज में। तो 3-4 दिन के बाद चक्कर लग ही जाता है, कभी कोई दूध, अंडे, ब्रेड कुछ ना कुछ तो लेना ही होता है बाहर से जाके क्योंकि यहाँ पे सब्ज़ी भी खुद लेनी है, दूध, अंडे हर चीज़ आपने जाके स्टोर से बाय करनी है, इवन के पानी भी। तो कोई ना कोई चीज़ लेने के लिए तो जाना ही होता है स्टोर पे, इसलिए फ्रेश प्रोड्यूस जो है ना वो मैं फ्रेश ही लेती हूँ जो 4 से 5 दिन में ख़त्म हो जाए। और इसके अलावा जो ड्राई ग्रोसरी है ना वो मैं इकट्ठी ले लेती हूँ, जैसे आटा, चीनी, चावल, दालें वगैरह ये सब चीज़ें मैं इकट्ठी ले लेती हूँ जो एटलीस्ट 1 मंथ तो चली जाती हैं। आप लोग भी बताना कि आप कितने दिनों के बाद ग्रोसरी करते हैं और समर्स के क्या प्लान है वो भी बताना। कहीं घूमने फिरने गए या फिर कहीं जाने का प्लान है अभी तो ज़रूर बताना कमेंट्स में। हमारा भी वैसे प्लान है अभी कहीं घूमने फिरने जाएंगे हम। वैसे तो पिछले 2 साल से हम पाकिस्तान ही जा रहे थे समर्स में, तो इस साल बच्चे ना बार-बार पूछ रहे थे, स्पेशली अली को बड़ा शौक था कि पाकिस्तान कब जाएँगे तो मैंने उसको कहा इस साल हम नहीं जा रहे। बल्कि मेरी अम्मी से भी कल बात हुई ना पाकिस्तान, तो वो भी पूछ रही थी कि कितने साल हो गए आए हुए? मैंने कहा अम्मी क्या हो गया, पिछले साल तो आई थी, अब आपने आना है यहाँ पे। बस अम्मी के लिए आप दुआ कीजिएगा कि वो जल्दी से ठीक हो जाएँ। अभी माशाल्लाह बहुत बेहतर हो गई हैं, थोड़ी-सी वॉक भी कर लेती हैं। थोड़ी-सी और बेहतर हो जाए ना तो फिर इंशाल्लाह उनको यहाँ पे बुलाएँगे, फिर वो भी यहाँ पे आएँगे, हमारे साथ रहेंगे तो बहुत मज़ा आएगा। एक सब्सक्राइबर ने भी पूछा था कि आपकी सास हर साल आती हैं पाकिस्तान, आप अपनी अम्मी को क्यों नहीं बुलाती? तो अम्मी को बुलाने का दिल तो बहुत करता है, लेकिन वही बात है कि इतना लंबा ट्रैवल ना अभी वो कर नहीं सकती। बस आप दुआ करें कि थोड़ी-सी और तबीयत उनकी बेहतर हो जाए, इंशाल्लाह फिर उनका जो है ना हम यहाँ पे बुलाने का जो भी प्रोसेस है वो स्टार्ट करेंगे। एनीवे यहाँ पे मैं घर आ गई थी और घर आते साथ ही अली ने कहा कि मुझे कुछ खाने को दें और उसको जो है ना मीठे की क्रेविंग होती है। तो बस मैं फ्रेंच टोस्ट या इस तरह की कोई चीज़ उसे बना देती हूँ। कोशिश करी हूँ कि पैक्ड स्नैक्स और इस तरह की जो चीज़ें हैं ना वो मैं कम से कम दूँ बच्चों को। तो उसके बाद मैंने थोड़ा रेस्ट किया था और फिर यहाँ पे मैं अपने रूम में आ गई थी। ये कपड़े वगैरह जो है ना मैं सब निकाल रही थी। वो कपड़े जो फैंसी हैं, जो कहीं आने-जाने में यूज़ होते हैं, फॉर्मल है ना, वो मैं एक बैग में डाल के रख रही थी ताकि थोड़ी स्पेस बन जाए कबर्ड में।
तो बस ये कोई 5-6 ड्रेसेस हैं मेरे जो फॉर्मल हैं और ज़्यादा यूज़ नहीं होते, तो इनको मैंने बैग में अच्छे से फ़ोल्ड करके रख दिया था। और उसके बाद जो है ना, मैंने वाटरमेलन जो मैं लेके आई थी स्टोर से वो कट किया, जो कि बहुत ही मीठा था। अच्छा, इसका कलर जो है ना वो थोड़ा फीका सा लग रहा था देखने में, लेकिन टेस्ट बहुत मज़े का था। इस तरह के फ्रूट्स ना हमें ज़रूर खाने चाहिए गर्मियों में, इसलिए शायद अल्लाह ताला ने गर्मियों में ही ये फल हमें दिए हैं, ताकि पानी की जो कमी हमारी बॉडी में हो जाती है वो पूरी हो सके। तो तरबूज हो गया, खरबूजे, गर्मा, सर्दा, ये सब चीज़ें जो है ना ज़रूर शामिल किया करें अपनी डाइट में। यहाँ पे तरबूज तो बहुत अच्छे मिल जाते हैं, लेकिन खरबूजे अच्छे नहीं मिलते, वो ना हार्ड होते हैं यहाँ पे। और गर्मा तो बिल्कुल मिलता ही नहीं है, बस गर्मा और खरबूजे के बीच की ही कोई चीज़ मिलती है, दिखाऊंगी आपको कभी। तो ऑरेंज से कलर का होता है वो यहाँ पे ना। और बाकी जो फल होते हैं पाकिस्तान में, जैसे लीची हो गई, आलू बुखारे और इस तरह की चीज़ें ना यहाँ पे या तो बहुत ही कम कहीं नज़र आती हैं, लेकिन वो टेस्ट ही नहीं होता, इसलिए मैं तो लेती ही नहीं हूँ वो चीज़ें। पाकिस्तान पे ना वैसे अल्लाह ताला का कोई ख़ास करम है, जो इतने मज़े मज़े के मुख्तलिफ फल मिलते हैं और हर तरह का मौसम भी होता है वहाँ पे। खैर यहाँ पे शाम हो रही थी, शाम क्या बल्कि रात हो गई थी, और रात में बस डिनर किया हमने, जिसमें मैंने शामी कबाब बनाए थे और उसके बर्गर बना के ना मैंने जल्दी से सबको खिला दिए थे। उसका क्लिप मैं कोई नहीं ले सकी, क्योंकि बस जल्दी जल्दी में ना फिर कभी याद नहीं रहता है। और एक रूटीन में जब मैं व्लॉगिंग कर रही होती हूँ ना, तो मैं हर एक छोटी छोटी चीज़ भी कर रही होती हूँ शूट, लेकिन जब रूटीन से हटती हूँ ना फिर मुझे भूल जाता है। तो ये नेक्स्ट डे का क्लिप है जो मैं आपके साथ शेयर कर रही थी। दिन में तो मैंने शामी कबाब बनाए थे, तो इसलिए बिजी थी, और जिस दिन शामी कबाब बनाने हो आपको पता है पूरा दिन ही उसमें लग जाता है। तो बस अभी रात में मैंने सोचा कि किचन की थोड़ी सी सेटिंग वेटिंग कर लेती हूँ। असल में कुछ मशीन्स थी जो इतनी यूज़ नहीं हो रही थी, तो मैंने सोचा उन्हें हटा लेती हूँ और शेल्फ पे थोड़ी जगह बन जाएगी। किचन में ना काउंटर्स पे अगर थोड़ी स्पेस हो तो अच्छा लगता है, ईजी रहता है हमारे लिए, वरना तो 2-4 चीज़ें रखो तो ओवरलोडेड हो जाता है। तो बस एक जूसर मशीन थी जो कि कब से ऐसे रखी हुई थी, यूज़ ही नहीं हो रही थी, इसलिए मैंने सोचा कि उसको यहाँ से हटा लेती हूँ। यहाँ पे बस मैं इंस्टेंट पॉट रखूँगी, क्योंकि वो एवरी अदर डे ही यूज़ हो रहा था, क्योंकि मेरे पास प्रेशर कुकर तो है नहीं। तो इंस्टेंट पॉट में ही मैं जो भी खाना वगैरह इस तरह का बनाना हो ना, मीट बनाना हो अगर, तो इंस्टेंट पॉट में ही बनाती हूँ मैं। तो बस इस कॉर्नर को मैंने अच्छे से स्प्रे करके क्लीन कर लिया था, और क्लीन करते हुए मुझे एहसास हुआ कि बहुत टाइम के बाद मैं इस तरह से क्लीनिंग कर रही हूँ किचन की। पहले मैं ना वंस इन अ मंथ डीप क्लीनिंग कर लेती थी किचन की, लेकिन अब तो काफ़ी टाइम हो जाता है, ख्याल ही नहीं रहता। बस रूटीन जब आपकी थोड़ी ऊपर नीचे होती है ना, तो ऐसे ही होता है, चीज़ें जो है ना वो आपकी पेंडिंग में चली जाती हैं और पाइल अप हो जाते हैं बहुत सारे काम। तो मेरे भी बहुत सारे काम ऐसे ही पाइल अप हुए हुए हैं, और इंशाल्लाह साथ साथ करती जाऊंगी जैसे जैसे हिम्मत होगी। अच्छा, एक टाइम था जब हम इतना सारा काम कर लेते थे और इतने थकते भी नहीं थे, अभी तो थोड़ा सा भी काम करो ना तो थकावट हो जाती है। और ये थकावट इसलिए भी होती है क्योंकि आयरन की कमी हो जाती है, इसलिए जब भी लो फील हो रहा हो, ज़्यादा थकावट हो रही हो ना, तो आयरन का टेस्ट ज़रूर करवाना चाहिए, और उसके बाद ही फिर उसकी मेडिसिन भी लेनी चाहिए। तो मैंने भी इंशाल्लाह जल्द ही करवाने हैं टेस्ट, जब करवाऊंगी तो आपके साथ रिजल्ट वगैरह सब शेयर करूंगी, और ये भी बताऊंगी कि कौन कौन से टेस्ट हमें करवाने चाहिए जब हमारी एज 30 क्रॉस कर जाए। तो जनाब, किचन का एक कॉर्नर तो मैंने सेट कर लिया था, अब दूसरा कॉर्नर सेट करने के लिए आ गई थी। यहाँ पे ये जो डो मशीन थी ना, ये भी काफ़ी टाइम से यूज़ नहीं हो रही थी। मैंने बताया था ना इसके अंदर कोई पुर्जा वगैरह जो है ना वो ख़राब हो गई, या पता नहीं क्या मसला है, तो रस्ट निकल रही थी इसमें से, इसलिए मैंने इसको यूज़ करना स्टॉप कर दिया था। तो मैंने सोचा अभी इसको डेन में रखती हूँ, किसी दिन हस्बैंड खोलेंगे इसका जो है ना पूरी इंजीनियरिंग करेंगे कि क्या मसला है इसमें। तो अभी तो फ़िलहाल मैंने इसको डेन में ही रख दिया है। तो बस किचन की थोड़ी बहुत सेटिंग की, उसके बाद लिविंग एरिया क्लीन किया, और बस ये जो रात के थोड़े रूटीन के काम होते हैं वो करने के बाद अब मैं सुकून से बैठ गई थी रिलैक्स करने के लिए, और इंस्टाग्राम पे कोई रील्स वगैरह देख लेती हूँ थोड़ी देर के लिए। और सही बात है, पता ही नहीं चलता टाइम का, आप 10 मिनट के लिए बैठते हैं लेकिन आधा घंटा कैसे गुजर जाता है आपको आइडिया ही नहीं होता। और यहाँ पे अब मैं दोबारा से किचन में आई थी, बच्चों को दूध दिया रात में, तो मैंने सोचा कि दही भी बना लेती हूँ। तो दूध को हल्का सा गर्म करके इसके अंदर मैंने दही की जाग लगा दी थी। अब इसको अच्छे से मिक्स करके कवर करके रख दूँगी, और नेक्स्ट डे शाम तक ना ये रेडी होगा। तो बस कभी कभी मैं बना लेती हूँ दही, वरना मैं जो मार्केट में मिलती है ना बॉक्स में, वही लेती हूँ। अच्छा, रात में जब हम लोग सोने के लिए जा रहे थे ना, तो अचानक से डोर नॉक हुआ, तो हम लोग हैरान हो गए क्योंकि इस टाइम डोर नॉक होता नहीं है। दिन में भी बहुत कम कोई आता है, तो रात में किसने आना है। मेरे हस्बैंड उस टाइम घर पे ही थे, तो उन्होंने फिर डोर खोल के देखा, अदरवाइज मैं अगर होती ना तो मैं तो कभी भी ना खोलती। खैर, जब देखा तो हम हैरान हो गए, वहाँ पे ना डोर के बाहर ही एक बॉक्स पड़ा था डोनट्स का। अब समझ से बाहर है कि किसने यहाँ ला के रखा। तो उस पर हमने नाम देखा तो वो भी फेमिलियर नहीं था, लग ऐसे ही रहा था कि किसी नेबर ने मंगवाया होगा, ऑर्डर किया होगा, तो अभी कोई डिलीवर करके गया है लेकिन रॉन्ग एड्रेस पे। खैर, बच्चों ने फिर कहा कि शायद हमारे जो साथ वाले हैं ना नेबर्स,
उन्होंने ऑर्डर किया होगा, तो क्योंकि नाम डाउट था कि उन्हीं का ही है। खैर फिर मेरे हस्बैंड ने जब डोर नॉक किया नेबर्स का, तो पता चला उन्होंने ही मंगवाया था, और इस तरह से ये मिस्ट्री जो है रात के कोई 12 बजे सॉल्व हुई। तो बस ये था आज का व्लॉग। आई होप कि आपने एंजॉय किया होगा। जल्दी से कमेंट्स करके बताएं। अपना ख्याल रखें और दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।